भाई सब नीचे ऐसे बैठे हुए हैं। अब हमने खाया था सम्मो, ज़्यादा शुक्रिया। क्यों कौन एंकर मैं कैसे सो रहा हूँ। सिस्टर हैंग हो रही है। ब्रश पड़िटा ये और एक सीट है और ये है और ये है नीचे पता नहीं वो नीचे किसका है, वो हम वहाँ पे बेच देंगे। उसके बाद दादा यहाँ पे आ जाएंगे और ना यहाँ पे हम टेंट बना लेंगे। शील्ड पहन लेंगे ना, सही रहेगा। अभी आपका भी एक्सपीरियंस अच्छा होगा शायद, पहले भी आप कभी आए होंगे। तो ई रोड तो तमिलनाडु जा रहे, नहीं निज़ामुद्दीन टू ई रोड साउथ ई रोड में आ जाओ। कुछ आएगा तो कुछ खाएंगे अपने वास्तव में ऐसे नींद आ रहा भाई। और 3 बजे से उठ गया, 3 बजे से और कितने बजे के पता नहीं। अब तो भाई शायद 7 बजने वाले हैं। तबीयत खराब हो गई सब मोटी आती है ना अजीब सा। मैंने चाय आएगी तो तब वीडियो बनाऊंगा।